तो हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम सुधारने वाले ये वाला रिसीवर। देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये रिसीवर चालू नहीं हो रहा है। अब हम इसको लाइट पे लगा कर देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। ये हमने स्विच ऑन करा, फिर भी इसमें लाइट नहीं आ रहा। देखते हैं क्या खराबी है, हम इसको सुधारते हैं। तो हम इसको फटाफट खोल लेते हैं, देखते हैं क्या खराबी है इसमें। तो इसको हमने खोल लिया और अब देख सकते हो इसकी ये वाली ऐसे भी फटी हुई है और ये फिल्टर भी ख़राब है। कैपेसिटर ये 400 वोल्ट 10 यूएफ का है। तो इस सप्लाई को हेड को हम इसके जगह ये वाली सप्लाई लगाएंगे और रिसीवर चालू हो जाएगा। चलो हम इस सप्लाई को निकालते हैं। तो हमने इस पावर सप्लाई को हेड लिया है। अब हम इसके जगह लगाने वाले ये वाली पावर सप्लाई। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। तो अब हम इस प्लेट में यहाँ सोल्डर कर देंगे जहाँ एसी वोल्ट आते हैं। इस पिन को सोल्डर कर देंगे, फिर इसमें लाइट देते हैं। हम देखते हैं क्या होता है। अभी हमारा गर्म हो रहा है। जब तक आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। लाइव सेटिंग चला जाती है, थोड़ा बहुत काम हाथ पे डाल देना यार। हाँ, या आईसी भी खराब से होगा, बदलना बहुत टाइम लगे तो आईसी वैसे बदलता तो। और आईसी महंगी पड़ जाएगी, सब प्लेटें पूरी डाल दूँगी। सोल्डर गर्म नहीं हुआ यार। ये सोल्डर कहाँ से गर्म होगा? बोर्ड के बटन नहीं लगाया होगा, क्योंकि नहीं हो रहा। बहुत खतरनाक हो गया तो। कौन सी नई वाली? तो टांगेल से पुरानी नई वाली वहाँ खटिया कंचे थे, खटिया कंचे थे। तो अब हम इस पावर सप्लाई में ये दोनों वायर जोड़ देते हैं। तो हमारा पावर सप्लाई में वायर जुड़ चुका है। अब हम इसको रिसीवर में कनेक्ट करके देखते हैं क्या होता है।
तो इसको हम अच्छे से कनेक्टर में लगा सकते हैं, इस साइड से लगाना है। अब हम रिसीवर की मेन लाइट लगा को देखते हैं, इसमें लाइट आ रही है अपनी। ये रिसीवर चालू हो चुका है, देख सकते हो आप। अब हम इसको टीवी में कनेक्शन करके देखते हैं चलता है या नहीं। तो इस DTH को हम पैक कर लेते हैं अच्छे से, उसके बाद हम इसको टीवी में चला को देखने वाले हैं। आज मैंने 10 वीडियो से भी काम छोड़े